ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر و ذی وقار بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم دعا ہے رب ذوالجلال کی بارگاہ کے اندر کہ اللہ مجھے حق سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اور بعد ازاں مجھے اور آپ سب کو اس پر عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے مخلوقات جتنی بھی ہیں چھوٹی ہیں یا بڑی ہیں ساری مخلوقات ہر لمحہ ہر لحظہ اللہ کی محتاج ہے اور اللہ رب العزت کے فضل و کرم کے بغیر اللہ کی نعمت اور احسان کے بغیر ایک لمحہ بھی وہ نہیں گزار سکتے ہر لمحہ ان کے اوپر اللہ کے احسانات ہوتے ہیں اور مخلوقات میں اشرف المخلوقات انسان کو اللہ رب العزت نے بنایا انسان جتنا اشرف ہے اعظم ہے اللہ کی بارگاہ میں اس کا مقام ہے تو اتنا ہی کمزور بھی ہے وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا یہ کمزور ہے محتاج ہے اللہ رب العزت نے اس کمزور انسان کو بہت ساری ضروریات کا محتاج بنایا اس کو ضرورتیں پڑتی ہیں اور ساتھ اس بندے کو اللہ نے تعلیم دی ہے کہ میرا بندہ میں تیرا خالق ہوں باری ہوں پیدا کرنے والا ہوں جس طرح وجود تجھے میں نے دیا پیدا تجھے میں نے کیا اسی طرح میں تیرا رب بھی ہوں میں تیرا رب بھی ہوں یعنی تیری لمحہ بلمحہ ضرورتیں میں پوری کروں گا اور تیری تربیت اور تیری پرورش کرنے والا بھی میں ہوں بلکہ عالم ساری مخلوقات کی تربیت کرنے والا میں ہوں لہٰذا اپنی ضرورتیں مجھ سے مانگا کر پھر اپنی بارگاہ سے مانگنے کا طریقہ بھی بتایا کہ میرا بندہ جب تجھے کوئی حاجت اور ضرورت ہو تو میرا کوئی ایک نام نہیں ہے میرے بہت سارے نام ہیں اور حسین جمیل خوبصورت بھلے بھلے نام ہیں جو میں نے اپنی کتاب میں بتائے میرے پیغمبر نے بتائے میرا بندہ میرے ان پیارے پیارے ناموں کو لے کر مجھے ان ناموں کے ساتھ موسوم کر کے مجھے ان ناموں کے واسطے اور وسیلے سے پکارنا تیرا کام ہے تیرا کام بنا دینا میرا کام ہے یہ ایک عجیب انداز ہے اور اس قسم کی آیات میرے سامنے اس وقت تین مقامات کی ہیں انشاءاللہ العزیز میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا صرف آپ دماغ حاضر رکھئے تاکہ آپ کو سمجھ میں آسکے
पहला मकाम सूरत का नाम सूरतुल आराफ, आयत नंबर है 180, नौवा पारा। कुरान क्या कहता है? وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا। हरी पूर वालो, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, खास अल्लाह ही के लिए हैं भले भले नाम, हसीन नाम, अहसन नाम, प्यारे प्यारे नाम। फदुहु बिहा, बस तुम पुकारो उस अल्लाह को बिहा, उन प्यारे प्यारे नामों से मौसूम करके, बिहा उन नामों के वास्ते और वसीले के साथ। लिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, अल्लाह ही के हैं प्यारे प्यारे नाम। हुस्ना, हसनुन की जमा है। किसकी जमा है? अल्लाह। और इनमें हुस्न कहां से आया? कुरान की इस आयत में समझने की जरूरत है इस आयत को, कि अल्लाह के नाम है हुस्ना, हसीन, प्यारे, भले भले। तो पहली बात कि इन नामों में हुस्न इसलिए आया है, ये भले इसलिए है कि मेरे रब के नाम है। जब रब के नाम है, लिल्लाहि अस्माउल हुस्ना, अल्लाह ही के लिए हैं भले भले नाम। इन नामों में हुस्न इसलिए कि अल्लाह के नाम है। इन नामों में हुस्न इस वजह से है कि ये अल्लाह ने अपने लिए खुद रखे हैं। अल्लाह का के नाम किसी दूसरे ने नहीं रखे हैं, ये अल्लाह ने अपने लिए खुद रखे हैं। जब अल्लाह ने रखे हैं और अल्लाह के नाम है, तो हसीन क्यों ना हो। लिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, अल्लाह के प्यारे प्यारे नाम हैं, और इनमें हुस्न इस वजह से है कि ये नाम अल्लाह के कमालात, अल्लाह के अफाल, अल्लाह की जात, अल्लाह की सिफात, अल्लाह के कमालात पे दलालत करते हैं। इसी वजह से इन नामों में हुस्न है। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, अल्लाह ही के लिए है नाम भले भले। फदुहु बिहा, बस पुकारो अल्लाह को इनके वास्ते वसीले से। वज़रुल्लज़ीना युल्हिदूना फी अस्माइही, छोड़ दो उन लोगों को, दूर रहो उन लोगों से। ज़रुल्लज़ीना, छोड़ दो उन लोगों को जो अल्लाह के नामों में कजरवी इख्तियार करते हैं। अल्लाहु अकबर। उन लोगों को क्या कर दो? छोड़ दो जो अल्लाह के नामों में कजरवी इख्तियार करते हैं। अब आप कहेंगे अल्लाह के नामों में कजरवी क्या है? तो पहली तफसीर, पहला मतलब ये, अल्लाह के नामों में कजरवी करने वाले वो हैं जो नाम अल्लाह के हैं, अल्लाह ने अपने लिए खास किए, ये अल्लाह के नाम उठा के मखलूक को दे रहे हैं। अल्लाह अकबर। ये अल्लाह के नामों में क्या करने वाले हैं? सच बताओ हरिपुर वालो, रज़ाक कौन है? जो मानते जोर से बोलो, रज़ाक कौन है? अल्लाह है। तो लोग अब्दुर रज़ाक को रज़ाक कहते हैं। कहते हैं कि नहीं? कदीर कौन है? तो लोग अब्दुल कदीर को
कदीर कहते हैं। हमारे मुआशरे में ये बीमारी बहुत है, ऐसा ही है कि नहीं? अल्लाह के नाम मखलूक को दे रहे हैं या वो गजरवी मुराद है कि अल्लाह के नाम जो अल्लाह की सिफात पर दलालत करने वाले हैं ये मुशरिक हो, वो अल्लाह की सिफात वो बंदों को मखलूक में तकसीम कर रहे हैं कि फलां भी हाजत रवा है, फलां भी खोटी किस्मतें खरी करने वाला है, फलां भी बरकतें देने वाला है, फलां भी इज्जत और जिल्लत का मालिक है। या यूं कह लीजिए कि अल्लाह के नामों में कजरवी ये भी है कि अल्लाह के कुछ नाम जोड़ा जोड़ा है, अगर वो जोड़ा जोड़ा लेके अल्लाह को पुकारा जाए तो ठीक है, लेकिन अगर उन नामों में से जोड़े को तोड़ के एक नाम लिया जाए भले अल्लाह ही को पुकारा जाएगा, ये कजरवी कहलाएगी। आप कहेंगे क्या मतलब? मसलन अल्लाह के ये दो नाम है अल-मुइज़्ज़ुल मुज़िल्लु, क्या अल-मुइज़्ज़ुल मुज़िल्लु इज्जत देने वाला, अल-मुज़िल्लु जलील करने वाला, ये नाम जोड़ा है। अब एक बंदा तस्बीह लेके कह रहा है या मुज़िल्लु ए जलील करने वाले, ए जलील करने वाले, सच बताओ माना बिगड़ेगा कि नहीं जी? जब ये जोड़ा है तो जोड़ा ही लिए जाए, बात समझ में आ रही? तो अज़रुल्लदीन युल्हिदून फी अस्माइही, जो लोग अल्लाह के नामों में कजी इख्तियार करते हैं उन्हें छोड़ दीजिए। सयुज़ज़ून मा कानू यामलून, अन करीब उन्हें बदला दिया जाएगा उसका जो वो अमल करते रहे। तो बात करने का मकसद कि अल्लाह के प्यारे प्यारे नाम है, भले भले नाम है लोगों, फदुहु बिया, अल्लाह को उन नामों के जरिए पुकारो। ये पहला मकाम सूरत आराफ आयत 180 मैंने आपके सामने पढ़ा। अब दूसरा मकाम पढ़ने लगा हूं, सूरत का नाम सूरत इसरा है, 15वां पारा है, आयत नंबर 110 है। कुरान क्या कहता है? कुल इदुल्लाह अबदुर रहमान, अल्लाह अकबर, क्या शाबाश, قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوْ ادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى الله قُلِ ادْعُوا اللَّهَ मेरा पैगंबर कह दीजिए ادْعُوا اللَّهَ अल्लाह को पुकारो, अविदुर रहमान या रहमान को पुकारो, अय्यम्मा तदू जिसको भी तुम पुकारो, फलहुल अस्माउल हुस्ना बस उसके लिए भले भले नाम है। आयत का मतलब क्या है? तफसीर मालिम तंजील इमाम बगवी लिखते हैं और दीगर मुफस्सिरीन लिखते हैं कि एक सहाबी लगा हुआ था, कह रहा था या अल्लाह या रहमान या रहीम, पुकार रहा था। मुशरिकीन ने जब उसकी दुआ सुनी कहने लगे हमें तो मुशरिक कहते हैं लोग कि सिर्फ अकेले अल्लाह को पुकारो, खुद रहमान को भी पुकार रहे हैं, रहीम को भी पुकार रहे हैं और अल्लाह को भी पुकार रहे हैं, हम पे तो फतवे लगा रहे हैं और खुद अल्लाह को भी पुकारते हैं, रहमान को भी और रहीम को भी पुकारते हो। जब ये कहा, कुरान करीम की ये आयत नाजिल हुई कुलिदुल्लाह के अल्लाह कह के पुकारो, अविदुर रहमान या रहमान कह के अल्लाह को पुकारो, अय्यम्मा तदू जिसको भी पुकारो, रहमान मौसूम करके, रहीम मौसूम करके, करीम मौसूम करके, वहाबो रज़्ज़ा को फताहो, अलीमो काबिजो बासितो कादिरो मुक्तदिर कह के पुकारो, फलहुल अस्माउल हुस्ना,
बस उसके लिए भले भले नाम है, प्यारे प्यारे नाम है, पुकारो उसे। अल्लाह अकबर। ये एक दो मकाम, तीसरा मकाम मैं आपके सामने पढ़ने लगा हूं। ये मेरे सामने अल्लाह का कुरान है, 16वां पारा है, सूरत का नाम सूरत ताहा है, आयत नंबर 8 है। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, लहुल अस्माउल हुस्ना, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह ही है, अल्लाह है, ला इलाहा इल्लाहु, कोई इलाह नहीं इल्लाहु मगर वही है, लहुल अस्माउल हुस्ना, उसी के भले भले प्यारे प्यारे नाम है। तीन मकाम मैंने आपके सामने कुरान करीम के निकाले, आयत नंबर बतलाया कि अल्लाह फरमाते हैं ओ लोगों मेरे प्यारे प्यारे नाम है, मुझे उन नामों के वास्ते वसीले से पुकारो। रब तो ये कह रहा है लेकिन लोगों ने अल्लाह को पुकारने के तरीके क्या अपनाए, अल्लाह फलाने दा वास्ते ही, फलां का वास्ते ही, फलां का वास्ते ही, कहते हैं कि नहीं हमारे पठानों में की लोग पीर बाबा पो वास्ता पो वसीला, पीर बाबा का वास्ता वसीला दे। अल्लाह फरमाते हैं मेरे प्यारे प्यारे नाम है, मेरा बंदा तुझे जरूरत हो तो मेरे उन प्यारे नामों के वास्ते से मुझे पुकारना, तेरा काम है, तेरा काम कर देना, मेरा काम है। जिन लोगों के नाम पेश करता है मखलूकात में, कभी उनकी तालीम पर भी तो गौर कर मेरा बंदा, उनकी तालीम भी अगर देखेगा तो उनकी दुआओं में भी मेरा ही नाम आएगा कि वो भी मुझे मेरे नामों ही से पुकारा करते थे। और हरिपुर वालों अक्सर दुआओं में ये जुमला मेरा याद रखिए, अल्लाह के कई नाम हैं लेकिन मेरे नाकिस मुताले के मुताबिक अक्सर मकामात अक्सर जगहों पे कुरान में या मेरे पाक पैगंबर की तालीमात में जब भी किसी नबी की दुआ आई तो उस दुआ में अल्लाह को रब कहकर पुकारा गया है। ये अजीब नाम है अल्लाह का, रब। क्या नाम है? रब। रब का माना क्या है? रब लिया गया है तरबियत से। किससे? तरबियत से। और तरबियत का माना होता है इंशा उशई हालन फहालन इला हद्दिल कमाल। तरबियत कहते हैं किसी चीज को परवरिश देना, पालना, सीढ़ी ब सीढ़ी एक हाल के बाद दूसरी हालत में उसकी जरूरतें पूरी करते हुए परवरिश करते करते यहाँ तक ले जाना कि वो हद कमाल तक, तमाम तक पहुंच जाए। तो आप बतलाइए मखलूक को वजूद देने से लेकर, जिंदगी देने से लेकर, सांस से लेकर, उसकी रोजी से लेकर, उसके वजूद की बढ़ोतरी से लेकर, उसे जिंदगी के तमाम मराहिल में उसकी परवरिश करके उसे कमाल तक पहुंचाने वाला कौन है? अल्लाह। ये है रब का माना। रब अगर आप कुरान का मुताला करें, अब इंशाल्लाह मैं जरा कुरानी आयात आपके सामने पढ़ता हूं, बल्कि एक बात बतलाऊं कि रब का नाम, अल्लाह का जो इस्म है रब, ये कुरान करीम में 900 से ज्यादा मकामात पर आया है। कितने मकामात पर? 900 से ज्यादा मकामात पर आया है। कभी यूं आया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन,
तमाम सिफात उलूहियत अल्लाह ही के लिए हैं। रब्बिल आलमीन जो रब है तमाम जहानों का। और कुरान करीम की जब पहली वही उतरती है तो आ भी फरमाया इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ किसके नाम से? अपने रब के नाम से। और कभी कुरान यूं कहता है कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी जिंदगी, मेरी मौत लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह ही के लिए है जो रब्बुल आलमीन है। सूरत तकवीर में यूं फरमाया वमा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन। और तुम नहीं चाह सकते मगर ये कि चाहे कौन? अल्लाह जो रब्बुल आलमीन है। तो कहीं रब्बुल आलमीन फरमाया और कहीं फरमाया रब्बुस समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा फाबुदुहु, आसमानो जमीन का रब अल्लाह है। कभी यूं फरमाया रब्बिग़फिर, अल्लाहु अकबर, जरा आप तवज्जो कीजिए, मैं कुरानी आयात पढ़ता जा रहा हूँ। अगर आप नबियों की दुआओं में देखेंगे, बल्कि हरिपुर वालों, इस अल्लाह के इस्म को, रब को आप मुजाफ करके जब देखेंगे तो कुरान कभी कहता है रब हादल बैत फलियाबुदू रब हादल बैत, कभी कुरान कहता है रब हादल बलद, कभी कुरान कहता है रब्बुल फलक कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कभी कुरान कहता है रब्बु शेरा, कभी कुरान कहता है रब्बुन नास, कभी कुरान कहता है रब्बुल अर्शिल अजीम, कभी कुरान कहता है रब्बुल अर्शिल करीम, कभी कुरान कहता है रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन। इस अंदाज पे गौर कीजिए, अल्लाहु अकबर। फरमाया और कभी कुरान कहता है रब्बुल मशारिक वल मगारिब, कभी कुरान कहता है रब्बुस समावात वल अर्ज वमा बैनहुमा, कभी कुरान कहता है रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुम, तुम्हारा रब है, तुम्हारे आबाओ अजदाद का रब है। ये कुरानी आयात 900 से ज्यादा मकाम पे अल्लाह रब रब कह के अपना तारुफ करवा रहे हैं। तो जब नबियों की बारी आती है, सबसे पहले नबी, पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनकी जोजा अम्मा हव्वा, वो दोनों क्या कहते हैं? काला रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। वो दोनों कहते हैं रब्बना ज़लमना, ए हमारे रब, हमसे अपने हक में कोताही हो गई है, हमने अपने हक में कमी की है, अपना नुकसान किया है। आगे बढ़ता हूँ, नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या कहते हैं? कुरान मुकद्दस कहते हैं, वो दुआ में कहते हैं रब्बिग़फिरली वली वालिदैया, ए मेरे रब मुझे भी बख्श दे, मेरे वालिदैन को भी बख्श दे। मूसा अलैहि सलाम की दुआ में भी यही नाम है रब्बिग़फिरली
ولی اخی رب اغفر لی ولی اخی وادخلنا فی رحمت کا سورت آرا اے اللہ مجھے بخش دے میرے رب میرے بھائی کو بخش دے اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل کر دے سیدنا یوسف علیہ السلام کی دعاؤں کو دیکھو تو وہ بھی ہے جب زلیخہ نے بدکاری کی دعوت دی اس سے جان چھڑانے کی کوشش کی اللہ نے بچا لیا اب اکیلے زلیخہ نہیں بلکہ کئی خاتون کئی خواتین مل کے دعوت دے رہی ہیں اور اب تو وہ بدکار خاتون کھلے عام سامنے آ گئی اور کہنے لگی کہ اگر یوسف میری بات نہیں مانے گا تو جیل کی سلاخوں میں ڈال دوں گی رسوا کر دوں گی تکلیف مشقت میں ڈال دوں گی لیکن قربان جاؤں میرا معصوم یوسف کیا کہتا ہے رب السجن احب الی مما یدعوننی الی اللہ اکبر رب السجن احب الی اے میرے رب مجھے جیل زیادہ پسند ہے اس سے جس گناہ کی طرف مجھے یہ دعوت دے رہی ہیں اللہ جیل کی قید اور پابندیاں پسند ہیں لیکن گناہ پسند اللہ اکبر تو رب کو پکارا کس نام کے ساتھ رب کہہ کر پکارا اور نتیجہ آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا نتیجہ بھی آپ نے دیکھ لیا ذرا آگے دیکھیے قرآن حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتا ہے 120 سال کی عمر ہے کتنی 120 سال کی عمر ہے اور بیوی کی عمر 96 سال ہے بوڑھی بانچ ہے بوڑھی بھی ہے بانچ بھی ہے اور 120 سال کا کمزور لڑکھڑاتی ہڈیوں والا سفید بالوں والا کمزور بدن والا جب دیکھتا ہے کہ حضرت مریم کے پاس بے موسمہ پھل ہیں تو دعا کرنے لگتے ہیں اور قرآن ان کی دعا یوں بھی نقل کرتا ہے کیا کہتے ہیں فرمایا رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین رب لا تذرنی فردا اے میرے رب لا تذرنی فردا مجھے اکیلا اور تنہا نہ چھوڑ اکیلا تو ہی اچھا لگتا ہے کہ تیرا نام ہی احد و صمد ہے تو اکیلا اچھا لگتا ہے باقی اللہ مجھے اکیلا تنہا نہ چھوڑ مجھے کوئی وارث عطا کر دے وانت خیر الوارثین دعا کی انہوں نے صرف صالح بیٹا مانگا اللہ نے صالح سے بڑھ کر نبی بیٹا عطا کر دیا تو رب سے رب کہہ کر رب کو کیا کیا کرو پکارا کرو اللہ اکبر امام ابن ابی حازم اور دیگر کئی محدثین علماء وہ کہتے ہیں جو بندہ 3 مرتبہ کہے یا رب یا رب یا رب رب کو رب 3 مرتبہ کہہ کے دعا کرے گا اللہ اس کی دعا قبول کرے گا ایک تو یہ انداز ہے اب ذرا آگے آئیے رب کو رب کہہ کے پکاریے اللہ کے نام تھوڑے نہیں ہیں بہت زیادہ ہیں بخاری مسلم کی ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے پیغمبر فرماتے ہیں اللہ کے ایک کم 100 نام ہیں کتنے یعنی 99 نام ہیں من احصاها جس نے ان ناموں کو یاد کیا اللہ اسے جنت میں داخل کر دے گا اب آپ کہیں گے کہ اللہ کے تو پھر نام کتنے ہو گئے صرف 99 ہو گئے فرمایا اس میں یہ بتلانا مقصود نہیں کہ اللہ کے نام ہی 99 ہیں ان میں یہ فضیلت بتلانا ہے کہ نام تو بہت سارے ہیں لیکن یہ 99 نام جس نے یاد کر لیے سمجھ لیے اللہ اسے جنت دے
नाम तो बहुत सारे हैं। इमाम नववी ने हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह ने उनके हवाले से लिखा है कि अल्लाह के 4000 से ज्यादा नाम है। कई हम जानते हैं, कई नहीं जानते। और इन नामों में एक नाम अल्लाह का है जिसे इसमें आजम कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्लाह जाने, कभी कभी सुनता हूं तो हैरान रह जाता हूं। रंग बरंग के मौलवी निकले हुए हैं फेसबुक पे, ऊपर रंग बरंग के नमूने आ रहे हैं। कोई कहते हैं फुलां ने, खिजर अलैहि सलाम ने फुलां को इसमें आजम बताया। अब मैं मर जाऊंगा, किसी को नहीं बताऊंगा। कोई कहता है जी फुलां के पास इसमें आजम है, वो किसी को नहीं बतलाता। कोई कहता है फुलाने को ख्वाब में इसमें आजम पता चल गया, मरते मर जाएगा, बताएगा किसी को नहीं बताएगा। मैं कहता हूं आइए, मैं पैगंबर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अहादीस की रोशनी में बतलाने लगा हूं। पहली हदीस अबू दाऊद की, इब्ने माजा की पढ़ने लगा हूं। हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह तआला नु फरमाते हैं, अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला इस्मुल्लाह आजम फी सुवरिम मिनल कुरान सलासिन, के अल्लाह का नाम कुरान की 3 सूरतों में है। अल्लाह का इसमें आजम कुरान की कितनी सूरतों में? 3 सूरतों में है। तो सहाबी रसूल क्या फरमाते हैं? फिर मैंने कहा कौन सी 3 सूरतें? तो नबी अलैहि सलाम ने वो 3 सूरतें बतलाई। फरमाया सूरतिल बकरा व आले इमरान व ताहा, सूरत बकरा आले इमरान और सूरत ताहा में। जब ये बतला दिया, सहाबी फरमाते हैं मैंने जस्तजू की कि इन 3 सूरतों में फिर वो कौन सा नाम है जो इन 3 सूरतों में है, अभी मालूम हो जाता है। वो फरमाते हैं मेरी नजर पड़ती है आयतुल कुर्सी पे कि अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम। फिर मैंने सूरत आले इमरान की इब्तिदा पढ़ी, तो सूरत आले इमरान की इब्तिदा में ये आयत मिली अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम। इधर भी अल हय्युल कय्यूम। और सूरत ताहा मैंने पढ़ी, तो सूरत ताहा में यूं आयत आई वअनतिल वुजूहु लिल हय्यिल कय्यूम, वअनतिल वुजूहु लिल हय्यिल कय्यूम। तो मैंने समझ लिया कि अल्लाह का इसमें आजम इन नामों में अल हय्यिल कय्यूम। 2 हो गए, जहन में रख लीजिए। दूसरी हदीस सुन लीजिए, हजरत अनस रजी अल्लाह तआला नु फरमाते हैं, ये भी तिर्मिजी नसाई इब्ने माजा की रिवायत है, अन अनस अन्नहु काना मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जालिसन। हजरत अनस फरमाते हैं मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा हुआ था, नबी अलैहि सलाम के पास बैठा हुआ था, वराजुलुन युसल्ली, और एक बंदा आया नमाज पढ़ी उसने, बंदा आया मस्जिद में उसने नमाज पढ़ी, सुम्मा दा, फिर उस बंदे ने दुआ मांगी रब से, क्या दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बि अन्न लकल हम्दु ला इलाहा इल्ला अंतल मन्नानु बदीउ समावाति वल अर्ज़ या ज़ल जलाल वल इकराम या हय्यू या कय्यूम।
ये अल्फाज पढ़े, अल्फाज का माना क्या है जरा माना भी सुन लीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, ऐ मेरे अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ, मांगता हूँ, बि अन्ना लकल हम्दो, बवास्ता बवजह इसके के तेरे लिए ही हम्द है सारी, ला इलाहा इल्ला अंता, कोई इलाह नहीं मगर तू ही है, अंतल मन्नान, तू ही एहसान करने वाला है, बदीउ समावात वल अर्द, आसमान और जमीन को नया पैदा करने वाला है, यादल जलाल वल इकराम, ऐ इज्जत और एहसान करने वाले, या हय्यू या कय्यूम, ऐ हमेशा से जिंदा और हमेशा जिंदा रहने वाले, या कय्यूम, ऐ कायम रहने वाले, दूसरों को कयाम देने वाले अल्लाह। जब ये दुआ की तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लकद दअल्लाह बिस्मिहिल अज़ीमिल्लज़ी इज़ा दुइया बिही अजाबा व इज़ा सुइल बिही आता। इसने अल्लाह के, अल्लाह से, अल्लाह के उस नाम के वास्ते से मांगा है कि जब भी अल्लाह से इस नाम के वास्ते से मांगा जाए तो अल्लाह देता है, और जब भी अल्लाह को पुकारा जाए इस नाम से तो अल्लाह कबूल करता है। तो इसमें भी अल-हय्युल आ गया कि नहीं आ गया? जरा तीसरी हदीस सुन लीजिए, ये भी तिर्मिजी की है, अबू दाऊद की है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अन बुरैदा इब्न हुसैब, बुरैदा बिन हुसैब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, समिअ रजुलन, एक शख्स को दुआ करते हुए सुना, कि वो क्या दुआ कर रहा है, यकूलो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अन्नी अशहदु अन्नका अंतल्लाह ला इलाहा इल्ला अंतल अहदु समदुल्लजी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। जब ये दुआ की माना क्या है, ए अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ, बेशक मैं इस बात की गवाही देता हूँ कि तू ही अल्लाह है, ला इलाहा इल्ला अंता, कोई इलाह नहीं मगर अल्लाह तू ही है, अल अहदु समद, तू यकता है, असमद बेहाजतों बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, न तूने किसी को जना है, न तुझे किसी ने जना है, न तू किसी से जना गया, और ना ही तेरा कोई शरीक और हमसर है। जब ये दुआ की नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लकद सअलतल्लाह बिस्मिल्लज़ी बिल्स्मिल्लज़ी इज़ा सुइल बिही आता व इज़ा दुइया बिही अजाबा, कि तूने रब से, रब के उस नाम के वास्ते से मांगा है कि जब भी उस नाम के वास्ते से रब से मांगा जाए रब जरूर अता करता है। कुछ बातें हैं जो आपको समझाने की जरूरी है। कुछ लोग तो कहते हैं कि मुहद्दिसीन का एक तबका कहता है, हाफिज इब्न हजर अस्कलानी ने 14 अकवाल जिक्र किए हैं, लेकिन मैं नचोड़ जिक्र करता हूं। कुछ फरमाते हैं कि अल्लाह का हर नाम इसमें आजम है। क्या है? हर नाम इसमें आजम है। और कुछ फरमाते हैं कि नहीं, अल्लाह के सारे नाम ही आजम और अजीम हैं, लेकिन इन अहादीस की रूह से बंदे के हक में अल्लाह ने कुछ ऐसे नाम राज के तौर पर रखे हैं जो अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इन इशारों से बतलाए हैं। तो अगर इनसे दुआ की जाए, ये इसमें आजम है, अल्लाह दुआ रद नहीं करता, कबूल करता है। मकसद अल्लाह को मनाना है, ये रब को मनाने के
तरीके हैं, बहाने हैं कि किसी तरह रब मान जाए, रब राजी हो जाए, रब सुन ले, रब अता कर दे। उन तरीकों में एक तरीका रब से इस्मे आजम के वास्ते से सवाल करना है। ये मुफस्सिरीन फरमाते हैं, बहुत सारे नाम जिक्र किए हैं, लेकिन इन सारी अहादीस को सलफ सालिहीन के सारे अकवाल इकट्ठे किए जाएं तो हमारे इब्तबात के बहुत बड़े आलिम और वलीउल्लाह हैं बाबा चेलासी, अल्लाह उनको जिंदगी और उम्र दराज अता फरमाए। बाबा चेलासी साहेब हफिजहुल्लाह, ये वलीउल्लाह फरमाते हैं कि मेरी तहकीक ये है इन आया अहादीस की रोशनी में कि अल्लाह का इस्म आजम इन सात नामों से बाहर नहीं है। कितने नामों से? अल्लाह के इन सात नामों से बाहर नहीं है। याद कर लो, वो ये हैं, या अल्लाह हो, या रहमान, या रहीमो, या समदु, या हय्यू, या कय्यूमो, या मुहैमिनो। कितने नाम है? या अल्लाह हो, या रहमान, या रहीमो, या समदु, या हय्यू, या कय्यूमो, या मुहैमिनो। इन पांच नामों को अल्लाह की बारगाह में लेकर पुकार के दुआ करें, इंशाअल्लाह काम बन जाएगा। ये हैं, ये अल्लाह के प्यारे नाम हैं, क्योंकि हम किससे मांगते हैं? हम अल्लाह से मांगते हैं, और हम अल्लाह की बारगाह में अल्लाह के प्यारे प्यारे नामों का वास्ता वसीला दे के पुकारते हैं कि रब ने खुद तरगीब दी है। ये याद कर लो, दुआ कर लो। बाबा जी फरमाते हैं कि तजर्बा है, मुजर्रब है कि जो शख्स 100 मरतबा, फिर साथ वो लिखते हैं कम ओ बेश। ये कम ओ बेश इसलिए फरमाते हैं कि अल्लाह के पैगंबर ने कोई तादाद नहीं बतलाई। समझ आ गई? ये तजर्बा है। क्या हदीस में इसकी तादाद नहीं, लेकिन वो फरमाते हैं तजर्बा है कि जो शख्स 100 मरतबा ये नाम लेके रब से दुआ मांगेगा, रब इंशाअल्लाह जरूर उसकी दुआ कबूल करके उसे अता करेगा। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।